हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल। आज हम बात करेंगे कार्डियक साइकिल एंड हार्ट साउंड। इसमें हम फेजेस ऑफ कार्डियक साइकिल पढ़ेंगे। तो लेट्स स्टार्ट विद द डेफिनेशन। तो कार्डियक साइकिल क्या है? द कार्डियक साइकिल इज द परफॉर्मेंस ऑफ द ह्यूमन हार्ट फ्रॉम द बिगनिंग ऑफ वन हार्ट बीट टू द बिगनिंग ऑफ नेक्स्ट। तो कार्डियक साइकिल कैसे बोलेंगे? एक हार्ट बीट की स्टार्टिंग से लेकर नेक्स्ट हार्ट बीट की स्टार्टिंग तक जो पूरी साइकिल होती है उसको हम पूरी साइकिल को कार्डियक साइकिल बोलते हैं। इट कंसिस्ट ऑफ 2 पीरियड्स। इसमें 2 पीरियड्स होते हैं। वन ड्यूरिंग विच द हार्ट मसल रिलैक्स एंड रिफिल विद ब्लड। एक होता है जिस टाइम पे हार्ट मसल्स रिलैक्सड होती हैं, वो होता है रिफिलिंग फेज। उसमें जो होता है हार्ट फिल हो रहा होता है और इसको बोलते हैं डायस्टोलिक। फॉलोइंग द पीरियड ऑफ रिबर्स्ट कॉन्ट्रैक्शन एंड पंपिंग ऑफ ब्लड डब सिस्टोल। और सेकेंड जो स्टेज होती है, सेकेंड जो पीरियड होता है वो होता है हमारा सिस्टोलिक फेज, जिसमें डब क्या साउंड आता है। लब और डब के 2 साउंड्स होते हैं। तो इसमें क्या होता है, जो हार्ट मसल्स होती हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करती हैं। इसमें जो ब्लड होता है उसको बाहर निकालने का काम करती हैं, मतलब आगे को ट्रांसफ़र करने का काम करते हैं। फिर ड्यूरेशन ऑफ कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल की ड्यूरेशन क्या होती है? 0.8 सेकेंड होती है, जिसमें से एट्रियल साइकिल जो होती है 0.8 सेकेंड की होती है। और उसको भी सिस्टोलिक और डायस्टोलिक में डिवाइड करें तो सिस्टोलिक फेज जो होता है हमारा 0.1 सेकेंड का होता है और डायस्टोलिक 0.7 सेकेंड का होता है। फिर वेंट्रिकुलर साइकिल जो होती है वो भी 0.8 सेकेंड की होती है, जिसमें सिस्टोलिक 0.3 सेकेंड का होता है और डायस्टोलिक फेज जो होता है हमारा 0.5 सेकेंड का होता है, एज मैंशनड इन द पिक्चर यू कैन सी। फिर आता है फेजेस ऑफ द कार्डियक साइकिल। तो क्या क्या फेजेस होंगे कार्डियक साइकिल के वो देखते हैं। तो आर्टेरियल कॉन्ट्रैक्शन, आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन, स्लो वेंट्रिकुलर इजेक्शन और आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। ये होते हैं हमारे कार्डियक साइकिल के फेजेस। फिर आते हैं आगे बात करते हैं। ड्यूरिंग एक्सरसाइज हार्ट रेट इंक्रीजेज। एक्सरसाइज के टाइम पे जो होता है हार्ट रेट इंक्रीज हो जाता है, और जब हार्ट रेट बढ़ता है तो उसको हम टर्म दे देते हैं टैकीकार्डिया। causes decreases in duration of cardiac cycle that is less than 0.8 सेकेंड। और इसमें जो होता है कार्डियक साइकिल जो होती है 0.8 सेकेंड से भी कम की हो जाती है। बोथ सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक ड्यूरेशंस डिक्रीज्ड, डायस्टोलिक अफेक्टेड मोर देन सिस्टोलिक। एक्सरसाइज के टाइम पे क्या होता है, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक की ड्यूरेशन जो होती है वो कम हो जाती है, और वो भी सबसे ज़्यादा हमारा डायस्टोलिक फेज जो होता है अफेक्टेड होता है। इन मायोकार्डियल इन्फाक्शन ऑन वॉकिंग हार्ट रेट इंक्रीज, डायस्टोल ड्यूरेशन डिक्रीज मोर। मायोकार्डियल इन्फेक्शन में क्या होता है, जब कोई इंसान वॉकिंग करता है, चलता है, तो उसमें जो हार्ट रेट होता है वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से जो उसका डायस्टोलिक ड्यूरेशन होता है वो कम हो जाता है। कॉज क्या है? नॉट प्रॉपर ब्लड सप्लाई टू द हार्ट कॉज दिस पेन। और इसकी वजह से क्या होता है, जो हार्ट को प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से पेन स्टार्ट हो जाता है। कोरोनरी सर्कुलेशन इज फॉलोड ड्यूरिंग द डायस्टोलिक। फिर आर्टेरियल कॉन्ट्रैक्शन जो फेज़ 1 है हमारा, वो उसकी बात करते हैं। इवन बिफोर आर्टेरियल कॉन्ट्रैक्शन वेंट्रिकल फिल अप 70% पैसिवली। आर्टेरियल कॉन्ट्रैक्शन से पहले ही हमारे जो वेंट्रिकल्स होते हैं वो 70% पैसिवली फिल्ड होते हैं, ठीक है, ऑलरेडी फिल्ड होते हैं। व्हेन आर्टेरियल एक्टिव आर्टेरियल कॉन्ट्रैक्शन अकर 30% ऑफ ब्लड कम इन वेंट्रिकल्स फ्रॉम द एट्रियम। जो 30% जो बचा हुआ ब्लड होता है वो भी वेंट्रिकल्स में आ जाता है जब हमारे एट्रियम्स जो होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। पैसिवली ऑटोफिल 70% प्लस एक्टिव एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन 30%, वेंट्रिकल फुल विद 100% ऑफ ब्लड। अब पैसिवली वो जो होते हैं पहले से जो फिल होते हैं पैसिवली 70% होते हैं। जब आर्टेरियल जो हमारे एट्रियम्स होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करने का काम करते हैं तो 30% जो ब्लड होता है वो भी फिल हो जाता है, तो 100% जो हमारा वेंट्रिकल्स होते हैं वो फिल अप हो जाते हैं। फिर एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन में क्या दे रखा है कि प्रोड्यूस नो हार्ट साउंड, बट इफ एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट अगेंस्ट द रिजिड वेंट्रिकुलर वॉल इट प्रोड्यूस अ हार्ट साउंड S4। एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन में कोई हार्ट साउंड नहीं होता है, पर अगर एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करती है, जब वेंट्रिकल्स के वॉल रिजिड होते हैं, तो उस टाइम पे S4 साउंड प्रोड्यूस होता है। एग्जाम्पल, इफ़ अ कॉइन ड्रॉप ऑन कारपेट प्रोड्यूस नो साउंड, बट इफ़ इट ड्रॉप ऑन टाइल और टेबल प्रोड्यूस साउंड। तो आपको एग्जाम्पल से समझ में आ गया होगा। अगर हमने कोई कारपेट पे कॉइन गिराएंगे तो क्या होगा, वो कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं करेगा। बट वही कॉइन अगर हम फर्श पे, टाइल्स पे या टेबल पे गिराएंगे, क्योंकि ये सब क्या है, रिजिड हैं, सॉफ्ट, वो हार्ड मैटर हैं, तो इन पे क्या होगा, साउंड प्रोड्यूस होगा। S4 प्रोड्यूस मोस्टली इन ओल्ड एज, हाइपरट्रॉफी, कार्डियोमायोपैथी और एनी डिसीज विच डेवलप्स वेंट्रिकल वॉल रिजिड।
फिर आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन जो कि सेकेंड फेज होता है. नाउ द वेंट्रिकल फिल विद 100% ऑफ ब्लड, इट्स टाइम टू वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन. जब 100% ऑफ ब्लड वेंट्रिकल्स में आ चुका है तो अब वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होगा. वेंट्रिकल स्टार्ट कॉन्ट्रैक्शन, मिट्रल वॉल्व विल क्लोज एंड प्रोड्यूस S1. क्लोजर ऑफ AV वॉल्व प्रोड्यूस साउंड्स. अब यहाँ पे S1 साउंड प्रोड्यूस होगा जब हमारे मिट्रल वॉल्व्स क्लोज हो जाएंगे. नोट करने वाली बात यहाँ पे ये है कि प्रेशर इन द वेंट्रिकल इज 0 to 120 mm ऑफ Hg एंड प्रेशर इन एओर्टा इज 80 to 120 mm ऑफ Hg होता है. ठीक है. नाउ द प्रेशर ऑफ द वेंट्रिकल राइज by contraction from 0 mm Hg to 80 mm of Hg. ओपनिंग ऑफ द एरोटिक वॉल्व्स. इस टाइम पे हमारे एरोटिक वॉल्व्स जो होते हैं वो खुल जाते हैं. S1 फॉलोड बाय आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन. और S1 जो होता है वो आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के टाइम पे प्रोड्यूस होता है. 80 more than 80 mm of Hg ventricular pressure will open the aortic valves. जब 80 mm of Hg से ज़्यादा का प्रेशर होगा, वेंट्रिकुलर प्रेशर होगा, तभी एरोटिक वॉल्व्स खुलेंगे. फिर रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज जो कि थर्ड फेज हो गया हमारा. ड्यू टू इंक्रीज इन द वेंट्रिकुलर प्रेशर मोर देन 80 mm ऑफ Hg एरोटिक वॉल्व ओपन्स. ये तो हमने पहले ही बात करी थी कि जब प्रेशर 80 mm ऑफ Hg से ज़्यादा होगा तभी एरोटिक वॉल्व्स खुलेंगे. रैपिड गश ऑफ ब्लड अकर. Pressure of ventricular reaches 120 mm Hg and known as rapid ventricular ejection. वहाँ पे बहुत सारा जो ब्लड था वो एक प्रेशर के साथ जाएगा, तो वो प्रेशर कहाँ तक जाएगा, वो 120 mm ऑफ Hg तक जाएगा, इसीलिए रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन बोलते हैं इसे. एकदम से पूरा ब्लड इजेक्ट आउट हो गया एओर्टा में. आफ्टर दैट वेंट्रिकल स्टार्ट रिलैक्सेशन प्रेशर कम फ्रॉम 120 mm ऑफ Hg टू 80 mm ऑफ Hg. अब इसमें क्या होता है कि जो वेंट्रिकुलर जो हमारा प्रेशर है वो 120 से वो 80 mm ऑफ Hg तक पहुंच जाता है जब वेंट्रिकल रिलैक्स फेज में आ जाते हैं. क्वेश्चन क्या है? नो द क्वेश्चन इज ड्यूरिंग डिक्रीज इन वेंट्रिकुलर प्रेशर ब्लड विल फ्लो फ्रॉम वेंट्रिकल टू एरोटा. तो इसमें आंसर क्या होगा? यस, blood moves from ventricles to aorta after fall in ventricular pressure due to momentum of blood flow. मोमेंटम ऑफ ब्लड फ्लो की वजह से ही जो हमारा ब्लड है वो वेंट्रिकल से एओर्टा में जाता है और प्रेशर के थ्रू जाता है. ओके. स्लो वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज 4 व्हेन द प्रेशर इन द वेंट्रिकल प्रेशर बिकम लेस देन 80 mm ऑफ Hg. जब प्रेशर 80 mm ऑफ Hg से कम होगा वेंट्रिकल्स में, एरोटिक वॉल्व क्लोज एंड प्रोड्यूस S2 साउंड दैट इज डब. जब प्रेशर 80 mm Hg से कम होगा तो हमारे एरोटिक वॉल्व क्लोज हो जाएंगे. जब 80 mm से ज़्यादा होगा तो एरोटिक वॉल्व ओपन हो जाएंगे. जब क्लोज हो जाएंगे तो कौन सा साउंड डेवलप होगा? S2 साउंड दैट इज डब साउंड. बोथ AV एंड एरोटिक वॉल्व क्लोज्ड. ventricle will relaxed in a closed chamber known as isovolumetric ventricular relaxation. S2 is always followed by isovolumetric ventricular relaxation. और S2 हमेशा ही isovolumetric ventricular relaxation को फॉलो करता है, मतलब बाद में होता है. जब ये रिलैक्सेशन हो जाता है तभी S2 होता है. If ventricular pressure less than 5 mm of Hg, that is approx 3 to 4 mm of Hg, causes AV valve will open. Blood will descend from the atrium to ventricular passively 70%. अब वो जो 70% हमने जो पहले बात करी थी कि पैसिवली वेंट्रिकल्स में आ जाता है, तो वो कैसे आता है? जब हमारा वेंट्रिकुलर प्रेशर 5 mm ऑफ Hg से कम होता है तो AV वॉल्व्स ओपन हो जाते हैं, उसकी वजह से पैसिवली वेंट्रिकल्स फिल हो जाते हैं 70% तक. ओके. ऑटो फिलिंग प्रोड्यूस नो साउंड बट इन केस ऑफ hyperdynamic circulation more blood come from atrium to ventricle and produce S3. ऑटो फिलिंग में कोई साउंड नहीं आता है, पर हाइपरडायनेमिक सर्कुलेशन की कंडीशन में जब ब्लड बहुत ज़्यादा आ रहा होता है एट्रियम से वेंट्रिकल्स में तो S3 साउंड प्रोड्यूस होता है. और ये कंडीशन कब होती है? या तो प्रेगनेंसी हो या थायरोटॉक्सिकोसिस हो या एनीमिया हो या कोई एथलीट हो, उसके कंडीशन में देखने मिलता है. लेट्स टॉक अबाउट हार्ट साउंड. Heart sounds are the noises generated by the beating heart and resultant flow of blood through it. तो हार्ट साउंड क्या होगा? वो नॉइस है जो कि बीटिंग ऑफ हार्ट की वजह से ब्लड फ्लो जो होता है उसकी वजह से होती है. स्पेसिफिकली द साउंड रिफ्लेक्ट द टर्बुलेंस क्रिएटेड व्हेन द हार्ट वॉल्स स्नैप शट. ये साउंड कैसे बनते हैं? जब हमारे वॉल्स क्लोज हो जाते हैं तो जो ब्लड होता है उन पे जाके टकराता है तो साउंड प्रोड्यूस होता है वॉल्स में जाके टकराने से, तो उसको बोलते हैं
In cardiac auscultation, an examiner may use a stethoscope to listen for these unique and distinct sounds that provide important auditory data regarding the condition of the heart. तो एग्जामिनर जो है स्टेथोस्कोप से साउंड्स को आइडेंटिफाई करता है, ऑडिटरी डाटा कलेक्ट करता है कि क्या हार्ट, उस ऑडिटरी डाटा से उसको पता चलता है कि हार्ट की कंडीशन क्या है. टाइप ऑफ हार्ट साउंड. हार्ट साउंड कितने टाइप के होते हैं? द मेन नॉर्मल हार्ट साउंड्स आर दी S1 एंड S2 हार्ट साउंड. दो होते हैं मेन, ओके, S1 और S2 जो होते हैं नॉर्मल हार्ट साउंड्स होते हैं. S3 कैन बी नॉर्मल एट टाइम बट मे बी पैथोलॉजिक. S3 नॉर्मल भी हो सकता है, पैथोलॉजिक भी हो सकता है. S4 हार्ट साउंड इज ऑलमोस्ट ऑलवेज पैथोलॉजिक. S4 तभी मिलेगा जब कोई पैथोजेनेसिस क्रिएट हो चुकी होगी हार्ट में. तो हार्ट साउंड कैन बी डिस्क्राइब्ड बाय देयर इंटेंसिटी, पिचेस, लोकेशन, क्वालिटी एंड टाइमिंग इन द कार्डियक साइकिल. ओके. S1 heart sound produced by closure of atrioventricular valve. जब AV valve का क्लोजर होता है तब साउंड प्रोड्यूस होता है. Followed by isovolumetric contraction, long duration 0.15 second and long frequency 15 to 25 to 35 hertz. Loud and high amplitude of sound is produced. Okay. S2 heart sound जो होता है हमारा, उसमें closure of एरोटिक वॉल्व एंड पल्मोनरी वॉल्व. जब हमारे एरोटिक और पल्मोनरी वॉल्व क्लोज होते हैं उस टाइम पे S2 साउंड प्रोड्यूस होता है. फॉलोड बाय आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन. S1 जो था वो कॉन्ट्रैक्शन में था और S2 जो है वो रिलैक्सेशन में है. शॉर्ट ड्यूरेशन 0.12 सेकेंड्स. शार्प एंड मोर फ्रिक्वेंट 50 हर्ट्ज होता है. सॉफ्ट एंड लो एम्पलीट्यूड sound is produced. S3 heart sound produced by passive refilling of ventricles. जब passive refilling होती है तब produce होता है. First rapid filling of ventricle, जब first rapid filling होती है तब duration 0.1 second होता है. Physiologically not audible, physiologically audible नहीं होता है. Mostly in young, hypodynamic circulation, pregnancy, thyrotoxicosis, anemia की condition में S3 audible हो सकता है. S4 heart sound. Active filling of ventricular when atria contract against the rigid wall of ventricles. Duration इसकी 0 to 1 second होती है. Physiologically ये भी audible नहीं होता है. Mostly old age, myocardial infarction और myopathies में दिखने को मिलता है. So thanks for watching.